तभी वहाँ लेस्टर बॉडी बम लेकर आ गया और हमें बम ब्लास्ट कर दिया। और मैंने मुझे फोन करके बताया कि वो फरारी को लेकर हमारे मैंशन पे आ गया है और हमारा जो बॉडी गार्ड है वो उसको घर के अंदर घुसने नहीं दे रहा है क्योंकि वो उसे जानता नहीं। फटाफट से ना हम लोग पहुँचते हैं उसके पास, मतलब खाने पीने के इतने ज़्यादा लंबे चक्कर लग गए। तो जिमी ने परेशान कर रहा था सुबह से, मैं ठीक है शायद से यही बहनी है, मतलब ये हमारे गेट से अंदर जा रहा है, ये वेटिंग में रुक जाओ, अपनी गाड़ी में पहले साइड लगाता हूँ और वैसे मेरे घर के अंदर जाने की जरूरत नहीं है, फटाफट से मुझे बहनी के साथ ही चलना, अपना बॉडी गार्ड जो अपनी रेंज रोवर को संभाल लेगा। हेलो ऑलराइट गाइस, तो अभी फिलहाल मेरी बहनी से बात हो चुकी है और ये कह रहा है कि इसने हमारी इस फरारी डबल एक्स के को इतना खतरनाक मॉडिफाई कर दिया है कि हम लोग चाह रहे थे कि इसकी जो टॉप स्पीड है वो 500 किलोमीटर पर आवर चले जाए, बट ये कह रहा है अब ये गाड़ी उससे भी ज़्यादा तेज स्पीड में चलने वाली है। बट उसके लिए हमें इस गाड़ी में ना थोड़ा बहुत नाइट्रो डलवाना पड़ेगा और कुछ अलग टाइप का पेट्रोल इसके अंदर डलेगा। तो फटाफट से ना मैंने तो इस गाड़ी को लेकर चलते हैं पेट्रोल पंप पे, वहाँ से उसको पेट्रोल डलवाएंगे और फिर उसके बाद हम लोग इस गाड़ी को समझ में उड़ाने वाले हैं। बाकी चुपचाप से पहले मैं आराम से गाड़ी में बैठूँगा क्योंकि अभी मैं इसे बताने के वाला मेरे पेट्रोल इतने अच्छे हैं नहीं इस गाड़ी के ऊपर फिलहाल। तो बाकी ठीक है, इस टाइम पे रोड भी काफ़ी ज़्यादा खाली हो रही है, दोपहर का टाइम है, मैं यहाँ से आराम से अपनी गाड़ी को ड्राइव करता हूँ और अभी ना लोग नॉर्मल टेस्ट करते हैं और फिर देखते हैं कि आखिरकार मैंने जो उसके अंदर बूस्टर लगा है वो ऑन करने के बाद ये गाड़ी कितना स्पीड पकड़ने वाली है। एक्चुअली क्या है, नॉर्मल मोड पे है, उसके बाद ये चले जाएगी टर्बो मोड पे, बट भाई उसके लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा पेट्रोल लगाना पड़ेगा क्योंकि वो फिर अलग ही पावर यूज़ करेगी गाड़ी। लेट्स गो, आगे पेट्रोल पंप आ चुका है, हम लोग फटाफट से अपनी गाड़ी को आज यार रस्ते इतनी ज़्यादा खाली क्यों है मेरे को ये नहीं समझ आ रहा। हाँ ये कौन सी कार है यार, ये लॉस है तेज कार लग रही थोड़ी सी। ठीक है, फटाफट से अपनी कार के नाम पर बात करते हैं और इसके अंदर फ्यूल करवाते हैं। ऑलराइट गाइस, तो अभी फिलहाल अपनी फरारी में नाइट्रो बूस्टर फ्यूल फिल हो चुका है और अब टाइम आ चुका है इस गाड़ी के इंजन को फुल करने का। बाकी गाड़ी है ऑटोमेटिकली टर्बो मोड में चले जाए। ये क्या कर रहा है भाई बहनी ने इसके अंदर, गाड़ी के पीछे से बहुत खतरनाक फ्लेम से चल रही है। शायद नहीं ये देखो अपनी गाड़ी का टर्बो मोड चले गए। 3 2 1 लेट्स गो। ओए इसकी स्पीड है सच्ची में बहुत ज़्यादा है यार, मतलब बिना किसी गाड़ियाँ बिल्कुल रोड में तो पूरा खाली दिख रहा है। अपनी गाड़ी को क्या करना है, मेरे को टेस्ट करना है कि आज ये 500 किलोमीटर कैसे चलती है। बाकी आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस करी, गाड़ी जितनी तेज भाग रही है ना उससे ये ज़्यादा तेज है रुक भी रही है। जैसे कि मान लो मैं आऊँ, ये देखो स्पीड सिर्फ 300 किलोमीटर पर आवर से कम में 100 के भी अंडर आ जा रही है, पता भी नहीं चल रहा। खतरनाक लग रही है एक बार, और मुझे थोड़ा बहुत संभाल के चलाना पड़ेगा। जैसे कि मैंने बताया इसकी कंट्रोल जो वैसे ही बहुत डिफिकल्ट है और अभी मैं थोड़ा डाउट में मुझे इस गाड़ी से रेस कराना चाहिए या फिर नहीं करना, बट आप इससे रेस करना यार बहुत आसान हो जाएगा। लोगों की गाड़ियाँ इससे नहीं पहुँच पाएगी, ये भाई 5 मिनट जा सकती है बट मुझसे टॉप स्पीड टेस्ट करा रहा हूँ। इसके अलावा इनके सामने बहुत सारा ट्रैफिक है और इस ट्रैफिक को थोड़ा बहुत रोड देख करने में हार्ड लगा रहा है। कोई राइट में कोई लेफ्ट में, मैं काम करता हूँ आगे से मैं यूटर्न ले रहा हूँ, आगे का रोड थोड़ा बहुत खराब है, टेढ़ा मेरा, बस यहीं से यूटर्न ले लेना चाहिए। वेट आराम से अपनी गाड़ी खोलूँगा, अरे ठोक देते ही तो सही है, इसमें स्पीड बहुत ज़्यादा है, फटाफट से आगे गाड़ी लेटेगा। 3 2 1 लेट्स गो। अब मैं इसको फाइनली टच करा के देखने वाला कि क्या ये सच्ची में 500 जा सकती है या फिर ऐसे बस किया मेरे को या मेरा कुछ जवाब है, बट मेरे को वो भी चेक करना है एक बार। और आगे थोड़ा बहुत दिखता हूँ आगे नजर आ रहा है, जैसे स्पीडोमीटर नहीं दिख रहा, मेरे को पता नहीं 500 है या फिर नहीं, स्पीडोमीटर देखो ना 1 सेकंड के लिए भी गाड़ी रुक सकती है। इस हाईवे पे तो अपनी फरारी की टॉप स्पीड टेस्ट नहीं होने वाली क्योंकि ये लॉस एंजल्स का मेन हाईवे है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। बट मेरे पास एक जगह हो है जहाँ पर हम लोग अपनी गाड़ी को बहुत तेज स्पीड में भगा सकते हैं और कोई ज़्यादा भीड़ भाड़ भी वहाँ पर नहीं है। वो जगह थोड़ी सी दूर है, लेकिन अगर देखा जाए ये कार, इस कार के लिए कुछ भी दूर नहीं है, चले जाएगी ना अपनी 300-400 स्पीड में कुछ ही सेकेंड्स में वहाँ पर पहुँच जाएंगे। थोड़ा सा ज़्यादा हो गया सेकेंड, जल्दी नहीं गाड़ी उनके पास आई है जो कि थोड़ी देर में ब्लास्ट हो सकते हैं। परेशान नहीं करो, मैं जा रहा हूँ, सॉरी खाली भी टेस्ट में आ रहा। हाँ बात कर रहा हूँ वहाँ से एयरपोर्ट के लिए निकलते हैं ताकि भाई जल्दी सीट हो रखे यार। तो अभी मैं अपनी फरारी को लेकर लॉस एंजल्स इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुँचने वाला हूँ। बाकी यार एक बात तो माननी पड़ेगी, सामने कितना भी ट्रैफिक हो मैं इस गाड़ी में आँख बंद करके ले सकता हूँ। ज़्यादा बढ़िया है और मुझे फुल कॉन्फिडेंस हो चुका है अब इस गाड़ी के ऊपर कि मैं कितनी भी रिस्क को आराम से
से उस गाड़ी को कंट्रोल करके रोक सकता हूँ। बाकी यार हम लोग भी एयरपोर्ट पर पहुंच चुके हैं, सिक्योरिटी वाले भैया किस बात की जॉब कर रहे हो, गाड़ी आगे